नमस्कार दोस्तों, मैं संजय कुमार वर्मा आपका अपने YouTube चैनल हेल्दी विद वर्मा में हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, अभी कल की ही बात है, मेरे एक परम मित्र जो कि हिचकी की वजह से काफ़ी परेशान थे, उनका दिल्ली से मुझे कॉल आया और बोलते हैं कि मुझे बहुत ज़्यादा हिचकी आ रही है, कुछ बताओ। तो मैंने सोचा कि जब उन्हें आराम मिल गया तो ऑब्वियसली मुझे एक वीडियो इस पर बनाना चाहिए, और ताकि जितने भी मेरे यूट्यूब व्यूअर्स हैं वो भी इस चीज़ का लाभ उठा सकें कि कभी आप अगर हिचकी की वजह से परेशान हैं और बहुत ज़्यादा दिक्कत में हैं और डॉक्टर्स को दिखाने के बावजूद भी आपको हिचकी में आराम नहीं मिल रहा, तो मैं आपको एक तरीका बताऊंगा जो आप जिससे आप करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी हिचकी विद इन द मिनट्स ख़त्म हो जाएगी। जैसे वो मेट्रो में ट्रैवल कर रहे थे और जब तक अपने स्टेशन तक नहीं पहुंच पाए तब तक तो उनकी हिचकी बंद हो गई। तो आज मैं आपको एक तरीका बताता हूं कि कैसे आपको अपना हिचकी की प्रॉब्लम को ख़त्म करना है। तो इसके लिए दोस्तों करना क्या है, आपको अपना ये जो थंब है, ये दोनों थंब राइट एंड लेफ्ट के जो दोनों थंब हैं उनको कान के ऐसे ये लगाना है, ऐसे ही ये बाईं तरफ लगाना है, ठीक है। और एक जो फिंगर है उसको नॉस्ट्रिल पे यानी कि नाक ये बंद करना है, और अपना मुंह भी बंद करके जस्ट क्या करना है, सांस रोकते हुए आपको अपना इस तरह से उठा लेना है। ऐसे ही इसी पोजीशन में कुछ देर रहना है, फिर आपको नीचे कर देना है। इसी तरह से पुनः आपको यही प्रक्रिया अपनानी है। अपने दोनों थंब से इसके कान के ये बिल्कुल बंद करना है, बाहर की नॉइज़ ना जाए, और इसी तरह से ये नोज़ की जो नॉस्ट्रिल्स है आपको उसको बंद करना है ऐसे, और मुंह को भी बंद करते हुए सांस रोकते हुए आपको अपनी गर्दन को पुनः पीछे ले जाना है। इसी पोजीशन में रुकना है, थोड़ी देर इसी पोजीशन में रुकना है ना। फिर नीचे आ जाएंगे, और इस प्रक्रिया को आप जो है 3 से 4 बार दोहराएंगे, फिर थोड़ी देर रुकेंगे, और जब तक आपकी हिचकी ना बंद हो इसे 2-4 बार और दोहराएंगे। आप देखेंगे कि निश्चित रूप से आपकी जो हिचकी की समस्या है, चाहे आपको 1 दिन 2 दिन या 3 दिन पहले से इस हिचकी की वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं और डॉक्टर्स की दवा लेने के बावजूद भी आपको कोई आराम नहीं हो रहा, तो निश्चित रूप से इस प्रयोग को आप करेंगे तो आपकी हिचकी की समस्या दोस्तों ख़त्म हो जाएगी। ये बहुत ही आसान तरीका है। दोस्तों, अगर आप इस तरह की जानकारी पाना चाहते हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल हेल्दी विद वर्मा को विज़िट कर सकते हैं। और हाँ, इस तरह की जो जानकारियाँ मैं अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ, आप अपने जो दोस्त हैं उनके साथ और अपने जो व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं उनमें शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये बिना पैसे, बिना दवा, बिना डॉक्टर के ये आपको आपकी समस्या का समाधान मिलता है। इसलिए वो भी इस चीज़ का लाभ उठा सकें, वो भी लाभान्वित हो सकें, तो आप निश्चित रूप से अपने ग्रुप्स में इस चीज़ को शेयर करें ताकि वो भी इससे लाभ उठाएं। दोस्तों, आप मेरा यूट्यूब चैनल हेल्दी विद वर्मा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।